Hello everyone. Now in this session we are going to discuss the incomplete dominance. Now we already have seen the gene interaction, intragenic and intragenic, intergenic, allelic, non-allelic, and in that session we already have discussed the incomplete dominance and the codominance and multiple alleles. These are the types of which kind of gene interaction. So now we have to deal here today actual gene interaction and in gene interaction, which is the incomplete dominance. Okay, now this is the part which comes under the neo-Mendelian genetics, non-Mendelian genetics, yeah, post-Mendelian discoveries. Okay, so now we already have seen when we cross tall and dwarf. Okay, so TT, now here we get T. And now here we get T. So finally, here it's our F1 hybrid, and this F1 hybrid is no doubt it would be a tall, right? So now that was the Mendelian genetics. In Mendelian genetics, in monohybrid cross or whatever cross comes under the Mendelian genetics, it is always a dominant in terms of F1 hybrid. F1 hybrid always in the dominant form. When it comes to the Mendelian genetics, मतलब जब भी हम Mendel's के genetic के बारे में बात करेंगे genetics के, तो तभी भी हमें यही दिमाग में क्लिक होगा कि जब हम कोई भी दो parents के साथ cross perform करेंगे, हमको dominant characters ही मिलने वाले हैं first generation में, F1 generation में. But then incomplete dominance मतलब उसके नाम में उसका मतलब hide है. Incomplete मतलब this is the example of complete dominance. यहाँ जो अभी हमने discuss किया, this is the example of complete dominance, मतलब वो बिल्कुल straight mind का plant है, ना ही वो इधर सोच रहा है ना ही वो उधर सोच रहा है, उसको पता है क्या मुझे कहाँ dominance show करना है. So this is the example of complete dominance. But now we have to understand what could be the incomplete dominance and how it is like performing its F1 generation and which plant actually performing this condition and who actually discovered this thing. Okay, so ये सारी चीजें आपको याद रखनी है. Now, first you have to remember it was discovered by Karl Korenz. Discovered by Karl Korenz in 1903. We already have seen Mendel's and his contribution and when he died actually, who all scientists put forth their work and rediscovered their work, and one of the scientists was Karl Korenz. So he also thought that ki Mendel's ka genetics to hai hi, lekin is there any exception for that? Kuch exceptions to nahi hai isme. So yes, they find out actually, like he find out actually ki isme kya ho sakta hai, kya nahi ho sakta hai. So yeah, abhi hum padhenge. This was proposed by the scientist Karl Korenz, and actually this is the concept generally observing two types of plants. NEET mein kafi baar question aa chuke hai isme. रेशियोज पे क्वेश्चन आते हैं. एट द सेम टाइम यू ऑल्सो हैव टू रिमेम्बर इसके एग्जाम्पल्स. ओके, सो एग्जाम्पल्स हम पढ़ेंगे लेकिन थोड़ा सा वो बाद में पढ़ेंगे. लेट्स फाइंड आउट कि क्रॉस कैसा है. ओके, सो नाउ फर्स्ट पेरेंट्स उसके फिनोटाइप्स रहेंगे. फिनोटाइप्स होगा रेड. दीज आर द फ्लावरिंग प्लांट्स एंड द फ्लावरिंग प्लांट्स वुड बी रिप्रेजेंटेड एज अ रेड एंड व्हाइट. सो रेड मैंने क्रॉस के इधर लिखा है तो डेफिनेटली इट शुड बी अ डोमिनेंट वन. लाइक अगर हम मेंडेलियन जेनेटिक्स के साथ डील करें तो दैट शुड बी अ डोमिनेंट वन. व्हाइट के बारे में हमको अभी पता नहीं है, देखते हैं क्या है. फिर उसके बाद दिस इज रिप्रेजेंटेड एज दिस थिंग और ये हम शो करेंगे WW से, कैपिटल W. सो दैट इन दैट केस दैट बोथ शुड बी अ डोमिनेंट इन सच वे दैट ये हो गया उसका जीनोटाइप. देन नाउ वी हैव टू अंडरस्टैंड द गैमिट्स ऑफ इट. गैमिट्स आर W. नाउ सी हियर, दे बोथ आर डोमिनेंट हियर. दे आर काइंड ऑफ अ डोमिनेंट हियर बिकॉज मैंने दोनों भी कैपिटल लेटर्स में लिखा है. एंड ये गैमिट्स जब हमारे पास होंगे ऐसे, तो नाउ हियर फाइनली वी आर गेटिंग अ F1 जनरेशन. दिस इज F1 हाइब्रिड और दिस हाइब्रिड इज एक्चुअली क्या होना चाहिए, रेड होगा कि व्हाइट होगा.
व्हाट डू यू थिंक? बिकॉज दोनों का एक एक गैमेट यहाँ आया है, सो अकॉर्डिंग टू द मेंडेलियन जेनेटिक्स इट शुड बी लाइक आर एंड डब्ल्यू शुड शो देयर डोमिनेंसी इन दैट केस F1 जनरेशन, बट देन दैट इज नॉट द केस हियर. नाउ वी हैव टू अंडरस्टैंड, बहुत ध्यान से इसको समझिए. नाउ दिस इज आर एंड दिस इज डब्ल्यू. नाउ व्हाट हैपेंड विद दिस आर एंड डब्ल्यू? Neither of them represent their original form of gene or original form of, you can say, the character. So यहाँ क्या हो रहा है, ये R है, that is supposed to like उसने R ने red color देना चाहिए था, and this W supposed to give us the white color का flower, but that is not the case. हम incomplete पढ़ रहे हैं. Incomplete मतलब neither of them can able to show their dominance in F1 hybrid. So, ये दोनों भी कलर नहीं मिलते हैं. हमको यहाँ जो कलर मिलता है विच इज अ इंटरमीडिएट ऑफ रेड एंड व्हाइट विच इज अ पिंक. पिंक कलर हमको यहाँ मिलता है. सो आप यहाँ समझ गए होंगे अब तक कि ये इनकम्प्लीट डोमिनेंस है. ना ही वो रेड शो कर पा रहा है, ना ही वो व्हाइट शो कर पा रहा है फ्लावर्स. बट फ्लावर्स ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल येलो कलर का हो रहा है या ग्रीन कलर का हो रहा है, ऐसा नहीं है. फ्लावर इज ऑल्सो इन द लाइक रेड एंड व्हाइट के बीच वाला कलर जो है वो उसने एस्टेब्लिश किया है. सो दिस इज द पिंक. रेड एंड व्हाइट अगर आप दोनों को मिक्स करोगे कलर को तो दैट विल गिव अस द पिंक कलर. सो अगर ये दोनों साथ में रहेंगे, इफ देर इज अ डबल डोज ऑफ कैपिटल आर एंड कैपिटल आर, इन दैट केस इट इज ओनली एबल टू शो द रेड कलर. रिमेम्बर दिस वन. अगर ये दोनों साथ रहेंगे तो ही वो रेड कलर शो कर पाता है, इतना याद रखिए. उन दोनों को एक दूसरे का सपोर्ट चाहिए होता है. अगर ये WW साथ है तब भी वो व्हाइट कलर शो कर पाएगा, बट जैसे ही उनको आपने अकेला कर दिया, जैसे ही वो अकेले आ जाएंगे नीचे, तो वो क्या हो जाएगा, एक उनका जो दूसरा सपोर्टिंग फैक्टर है उसका वो सपोर्ट लूज कर देंगे. एंड व्हेन दे आर लूजिंग देयर सपोर्ट, वो क्या हो जाएगा, वो दोनों भी उनके सपोर्ट के बिना उनका डोमिनेंट एलील शो नहीं कर पाएंगे. एंड इन दैट वे दे समवेयर दे हैव टू प्रेजेंट देमसेल्व्स इन द F1 जनरेशन, और समवेयर दे विल बी लाइक शोइंग द पिंक कलर. ठीक है, सो दिस इज द इनकम्प्लीट डोमिनेंस. नाइदर ऑफ देम कैन शो देयर डोमिनेंसी. सो अगर हमने इसको क्रॉस किया, वेन वी क्रॉस दिस इन टर्म्स ऑफ F2 जनरेशन, अगर हमने इसको क्रॉस किया तो वॉट शुड बी द एक्सपेक्टेड थिंग? F2 जनरेशन में वी हैव टू डील विद द सेल्फिंग. नाउ R W, so here is R and W, male and female. Now this is RR, this is RW, this is RW, this is WW. Okay, now see, इसका रेशियो भी काफी इंटरेस्टिंग लग रहा है. यहां देखिए, नाउ उसका सपोर्ट फैक्टर वापस उसके साथ आ चुका है. नाउ अगेन आई एम रिपीटिंग दिस थिंग, इफ दे हैव अ डबल डोज ऑफ दिस थिंग डोमिनेंट का, आर के साथ आर होगा तभी वो कलर शो कर पाएगा. तो अभी उसके पास उसका सपोर्टिंग फैक्टर है, तो वो कौन सा कलर शो करेगा? रेड शो करेगा. नाउ हियर दे हैव, ये कुछ नया ही आ चुका है, आ गया है उनके साथ. ये उसके साथ डील करने के लिए रेडी नहीं है, उसको उसका सपोर्ट फैक्टर चाहिए. ना ही W R के साथ डील करने के लिए रेडी है, ना ही R W के साथ डील करेगा. सो हमने अभी देखा कि इन दैट केस वो दोनों डिसाइड करते हैं कि हम हमारी डोमिनेंसी शो नहीं कर पा रहे, तो हम डोमिनेंसी शो नहीं करेंगे, बट F1 में तो रिजल्ट देना पड़ेगा. एंड दे गिव अस द पिंक कलर फ्लावर. एंड फिर फाइनली नाउ सी, इसके साथ इसका दूसरा सपोर्टिंग फैक्टर आ चुका है, तो ये व्हाइट फ्लावर हमको शो करेगा. सो नाउ हियर सी, कुछ याद आ रहा है क्या? मोनो हाइब्रिड क्रॉस पढ़ा था हमने, कुछ रेशियोज या कुछ याद अगर आ रहा होगा. नाउ हियर फर्स्ट विल डिस्कस द फिनोटाइप. फर्स्ट विल डिस्कस द फिनोटाइप. फिनोटाइप क्या है? फिनोटाइप जनरली क्या होता है? जो कि हमको बाहर से दिखाई दे रहा है. तो बाहर से क्या है? एक रेड है, दो पिंक है और एक व्हाइट है. ओके, सो दिस रेड वन, पिंक टू, व्हाइट वन, हो गया 1:2:1 रेशियो. बट देन इफ यू टॉक अबाउट इन टर्म्स ऑफ जीनोटाइप, सी यहां एक बहुत बड़ा ट्विस्ट है. जीनोटाइप, अगर मैं बात करूं जीनोटाइप की, तो ये आर आर हमें रेड कलर देगा. उसके बाद सी आर आर, ये दोनों भी सेम है, तो हमको आर डब्ल्यू मिला है, ये हमको मिला है वन, आर आर वन.
दिस इज पिंक टू एंड फाइनली WW1। सो हमको ये मिला है रेड पिंक एंड व्हाइट। नाउ इफ यू नोटिस हियर सेम फिनोटाइप भी रेड मिला था, दैट इज ऑल्सो रेड, हियर इज ऑल्सो पिंक, हियर इज ऑल्सो पिंक एंड नंबर इज ऑल्सो सेम एंड व्हाइट इज वन, हियर व्हाइट इज वन। सो यहाँ याद रखिए गाइस कि यहाँ आपको क्या करना है, 1:2:1 रेशियो याद रखना है, दैट वुड बी सेम इन बोथ द रेशियोज। फिनोटिपिक रेशियोज भी सेम में है और जीनोटिपिक रेशियोज भी उसका सेम रहता है। सो आपको याद रखना है, कई बार क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं नीट में एंड बोर्ड में तो रहता ही है ये शॉर्ट आंसर क्वेश्चन, स्टेट एंड सीबीएसई दोनों में रहता है। तो याद रखिए फिनोटाइप एंड जीनोटाइप इज सेम इन टर्म्स ऑफ इनकम्प्लीट डोमिनेंस बिकॉज इट इज दी नॉन मेंडेलियन जेनेटिक्स एंड एज वी हैव सीन मेंडेलियन जेनेटिक्स जो है वो बिल्कुल सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड चलता था, 1:2:1, फिर उसके बाद में 3:1 आता था फिनोटिपिक रेशियो एंड जीनोटिपिक रेशियो 1:2:1 था। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है, बिकॉज क्यों नहीं है, ये डोमिनेंसी शो नहीं कर पाया, बिकॉज दिस इज द लैकिंग कैपेबिलिटी ऑफ डोमिनेंसी। ये रेशियो जो है वो सेम आ रहा है, सेम रिजल्ट मिल रहा है हमको, तो दैट इज हाउ इट इज। ठीक है, अभी जब मैं आपको अभी एग्जाम्पल कुछ बोलूंगी नोटबुक में लिखने के लिए, तो बहुत बार मुझे बच्चे क्या करते हैं, नोटबुक का मैं जो लिखा हुआ है उसका फोटो खींच के भेजते हैं। लेकिन मैंने लास्ट मोनोहाइब्रिड एंड डायहाइब्रिड क्रॉस में ऑब्जर्व किया, क्या करते हैं, ये क्रॉस बनाते हैं फिर यहाँ लाइंस नहीं होती है, मिसिंग होती है, दैट इज फर्स्ट पॉइंट। दूसरा, अगर ये लिख भी दिया, चलो मुझ पर मेहरबानी भी कर दी, ये लिख भी दिया, तो उसके नीचे ये नहीं लिखते हो आप, उसका फिनोटाइप लिखना बहुत जरूरी है। अभी यहां से आगे जब भी मैंने आपको बोलना है कि आपको लिखना है ये सारी चीजें, तो आप मेक श्योर करोगे कि ये सारी चीजें ऐसी होनी चाहिए, फिनोटाइप उसका जीनोटाइप के साथ फिनोटाइप एक एक लाइन नीचे उसको लीव करिए, ड्रॉप करिए। आपके पास नोटबुक भी तो कमी नहीं है ना, ऐसा है क्या कि आपके पापा मम्मी ने बोला है नोटबुक नहीं देंगे हम, अभी इतना ही करना है, ऐसा है? आपको पता है मुझे बहुत परफेक्ट नोट्स चाहिए, बट फिर भी वही बार बार इंस्ट्रक्शन देने के बाद भी वही चलता है। अभी मैं अगर आपको एग्जाम्पल दे रही हूं तो मुझे इसी फॉर्मेट में लिखा हुआ होना चाहिए दूसरा एग्जाम्पल, समझ में आ रहा है आपको? ओके, सो नाउ सी फिनोटाइप एंड जीनोटाइप सेम, ये इसके नीचे आना चाहिए, लिखना आपने बिकॉज यहाँ बोर्ड पे मेरे पास कमी है जगह की, इसलिए आप नीचे लिखोगे एंड इनकम्प्लीट डोमिनेंस बहुत अच्छे से याद करके रखोगे। नाउ ये अगर आपको समझ में आया होगा तो नाउ वी हैव टू अंडरस्टैंड कि इसके दो एग्जाम्पल्स हैं, दो एक्चुअली प्लांट्स हैं, दे आर शोइंग अ इनकम्प्लीट डोमिनेंस एंड दीज एग्जाम्पल्स आर हाईली इंपॉर्टेंट इन टर्म्स ऑफ नीट एग्जाम। सो फर्स्ट डॉग फ्लावर, इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज स्नैप ड्रैगन, और इसका साइंटिफिक नाम भी आपको पता होना चाहिए, इसका साइंटिफिक नाम है एंटीरिनम मैजस। बिल्कुल रट के रखना है इसको, इसमें एक भी मार्क नहीं जाना चाहिए आपका, प्लस फोर आराम से मिल जाएगा यहाँ। डॉग फ्लावर स्नैप ड्रैगन पे ऑलरेडी क्वेश्चंस आ चुके हैं, एनसीईआरटी डिड मेंशन द डॉग फ्लावर आई गेस या स्नैप ड्रैगन कुछ ऐसा है, तो आपको ये इतना ही याद रखना है, ये एनसीईआरटी एंड स्टेट बोर्ड इंक्लूडिंग नाम मैंने यहाँ दिए है। नाउ नेक्स्ट एग्जाम्पल वुड बी, द सेकेंड एग्जाम्पल वुड बी फोर ओ क्लॉक प्लांट, फोर ओ क्लॉक प्लांट। नाउ फोर ओ क्लॉक प्लांट द साइंटिफिक नेम इज मिराबिलिस जलापा, मिराबिलिस जलापा। नाउ सी साइंटिफिक नाम के साथ उनके कॉमन नेम्स भी आपको याद रखने एक्सपेक्टेड है, एंड दिस इज वेयर यू कैन गेट द क्वेश्चन इन बोर्ड एट द सेम टाइम नीट एग्जामिनेशन। सो इसको पूरा अच्छे से रट के रखिए, इनकम्प्लीट मतलब अगर कंप्लीट डोमिनेंस हमने देखा तो मोनोहाइब्रिड रेशियो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, दैट वाज फॉलोड बाय द मेंडेलियन जेनेटिक्स, बट दिस कम्स अंडर द नॉन मेंडेलियन जेनेटिक्स। इसका मतलब ये है, नाउ हियर वी हैव टू लुक अपार्ट फ्रॉम द मेंडेलियन जेनेटिक्स एंड वी हैव टू फाइंड आउट हाउ दिस थिंग्स आर नॉट फॉलोइंग द मेंडेलियन जेनेटिक्स बाय द इनकम्प्लीट डोमिनेंस। हियर नेक्स्ट वुड बी द कोडोमिनेंस एंड आफ्टर दैट मल्टीपल एलिज्म। सो नाउ हियर दीज आर द टू स्पीसीज और टू प्लांट्स, एक्चुअली दे आर नॉट फॉलोइंग द मेंडेलियन जेनेटिक्स बिकॉज ऑफ देयर मे बी कैरेक्टर्स और मे बी दे हैव देयर सर्टन जीन्स एंड दे जीन्स मतलब जब साथ में रहेंगे तभी वो डोमिनेंस शो कर पाते, जब अकेले हो जाते तो नहीं कर पाते हैं। तो येस व्हेन वी क्रॉस विद द व्हाइट एंड पिंक
we are getting, sorry, we when we cross the red and white, we are getting the pink in F1 hybrid, and when we do the unselfing in the F2 generation, we are surprisingly getting the genotypic and phenotypic ratio same. ठीक है, so यहाँ दो चीजें important है. कौन से प्लांट्स में किया था, साइंटिस्ट का नाम एनसीईआरटी में मेंशन नहीं है, मैंने यहाँ कार्ल कोरेंस 1903 में लिख के दिया है आपको. और ये दो तीन चीजें हैं जिसको आप अंडरलाइन करके रखिए बॉक्स में. सी, जब हमारी क्लासेस शुरू होंगी मैं सबके नोट्स देखने वाली हूँ, बिकॉज मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद आप नोट्स बना रहे हो नहीं. आई कंप्लीटली ट्रस्ट यू गाइज, बट फिर भी जैसे ही हमारा ऑफलाइन शुरू होगा, जब भी होगा, मैं सबसे पहले आपके नोट्स चेक करने वाली हूँ. ठीक है, तो ऐसा मत करिए कि एक दिन पहले लाइक कल क्लास है और आज आप लेके बैठ गए नोटबुक, ऐसा मत करना, बिकॉज अभी इस पे टेस्ट भी होने वाला है हमारा. ठीक है, चलो. सो नाउ दैट वाज द इनकम्प्लीट डोमिनेंस. नाउ इन नेक्स्ट सेशन वी सी द कोडोमिनेंस. सी यू इन नेक्स्ट सेशन. थैंक यू.